हेलो गुड मॉर्निंग। मैं डॉक्टर आलोक मुजफ्फरपुर बिहार शतायुपैथी क्लिनिक से। मेरे साथ एक पेशेंट हैं रेणु देवी जी, जो काफ़ी समय से बीमार चल रही थी और हमारे संस्था में ट्रीटमेंट लेने के बाद अब पूरी तरह से ठीक हो गई है। हम रेणु देवी से बात करना चाहेंगे। हाँ मैडम, बताइए आप अपने बारे में, संस्था के बारे में, यहाँ के ट्रीटमेंट के बारे में। जी यहाँ तो दिखाया तो ठीक है, बहुत सारे था प्रॉब्लम, तो अभी तो बहुत ठीक है। जैसे आपको सांस फूलता था, जी सुधार है उसमें। हाँ जी। गैस बनता था, उसमें भी सुधार है। धड़कन बढ़ता था, उसमें भी सुधार है। कमजोरी रहता था, उसमें भी सुधार है। कमर में दर्द रहता था, उसमें भी सुधार है। महीना ठीक से नहीं होता था। सब ठीक है। और कोई समस्या नहीं ना है? ना। यहाँ के बारे में जानकारी कहाँ से मिला? ये मैंने टीवी पर देखे जी प्रोग्राम, जी तो उसी में मैंने फोन नंबर अथी करके या तो बात हुआ, जी तो वहाँ से माने कि अथी से ऑनलाइन से मंगाए 2-3 बार दवा। जी। उसके बाद यहाँ पता चला, तो यहाँ से का करी की दवा लेने लगे। लोगों को क्या कहना चाहेंगे? आचार्य जी के बारे में क्या कहना चाहेंगे? कहेंगे से आचार्य से अथी करके माने अथी कराइए, ठीक रहता है यही दवा। माने हमारा तो बहुत ठीक है जी। लोग बोलेंगे कि माने शतायुपैथी का माने इस्तेमाल करे लोग, जी जी कि ठीक रहेगा लोग को। यही तो। बहुत बहुत धन्यवाद आपका संस्था से जुड़ने के लिए, यहाँ से ट्रीटमेंट लेने के लिए।